ये किचन का, ये हॉल का। हॉल, ये खिड़की हॉल में, ये टीवी की वॉल, ये मेन डोर है। यहाँ पे सोफ़ा रखूँगी, यहाँ से वो दरवाज़ा है और यहाँ से ऐसे किचन के लिए जाएंगे। किचन, ये दरवाजे से निकलेंगे तो किचन में भी जा सकते हैं इधर, और ऐसे हॉल में भी जा सकते हैं। और एक और रूम बना है यहाँ से हॉल से, ये तो मेन डोर है, उसके बाजू विंडो है। फिर यहाँ पे आए सामने की तरफ तो ये एक बंद है रूम। ये थी ना खिड़की, इसको ऊपर से पूरा पैक कर दिए। यहाँ भी खिड़की थी और इसको पूरा पैक करके एक रूम बन जाता है ये इनके ऑफिस के लिए। ऐसे सामने की तरफ इसको फोड़ दिए, ऐसे निकाल दिए ग्रिल है। यहाँ से वापस हमारे अंदर के लिए। देखो सामने का हॉल है ये मेन दरवाज़ा। फिर यहाँ से किचन की तरफ यहाँ पे जा सकते हैं। ऐसा है।